अस्सलाम वालेकुम, दिस इज़ उवैस हैदर, वेदर एनालिस्ट फ्रॉम पाकवेदर.com। मौसम की ताज़ा तरीन सूरत हाल के साथ हम हाजिर हुए हैं। आज हम बात करेंगे कराची शहर की। कराची शहर में आने वाले सिस्टम के दौरान जो है वो कितनी बारिश एक्सपेक्टेड है, कब से बारिशों का आगाज़ हो सकता है और इस दौरान शहर की जो है वो क्या सिचुएशन हो सकती है, क्योंकि लोग हमें बेतहाशा मैसेज करके पूछ रहे हैं और हमसे ये सवाल कर रहे हैं क्या तूफ़ानी बारिश एक्सपेक्टेड है, क्या शदीद बारिश हो सकती है। तो हमने सोचा कि आपको इस वीडियो में तफसीलन आगाह कर दिया जाए। तो व्यूवर्स, अगर करंट सिनेरियो की बात करें तो इस वक्त हवा का शदीद कम दबाव इंटेंसिफिकेशन हासिल करके गुजरात पर डिप्रेशन में तब्दील हो चुका है और सिंध की जानिब तेज़ी से बढ़ रहा है। और इसमें हम देखेंगे कि जैसे जैसे सूबे सिंध के अंदर एंटर होगा तो इस दौरान जो है वो डेवलपमेंट्स का आगाज़ होगा। कराची शहर में मोस्टली जो है वो आज यानी कि 7 सितंबर से बारिशों का आगाज़ हो सकता है। आज शाम से बारिशें शुरू हो सकती हैं। इसके अलावा जो है वो अगले 2 रोज़ के दौरान मज़ीद बारिशें एक्सपेक्टेड हैं और जो सिस्टम की कोर हमारे सूबे सिंध के अंदर एंटर हो जाएगी तो हम ये देखेंगे कि बारिशों की शिद्दत में भी इजाफा होगा और सिस्टम की इंटेंसिटी जैसे जैसे बढ़ती जाएगी तो रेन बैंड जो है वो सिस्टम की कोर के करीब आएंगे, लेकिन वो अपनी शिद्दत मज़ीद इजाफा करेंगे अपनी शिद्दत में। तो हम देखेंगे कि इनके अगर ये कराची शहर के बहुत ज़्यादा करीब कोर आती है तो कराची शहर में इस दौरान जो है वो शदीद बारिशें भी एक्सपेक्ट की जा सकती हैं और मोस्टली ये बारिशें जो है वो 8, 9 और 10 सितंबर के दौरान एक्सपेक्ट की जा सकती हैं। वक्फे वक्फे से बारिशें हो सकती हैं। 2 से 3 जो है वो तगड़े स्पेल कराची शहर देख सकता है। और इंटेंसिटी की अगर बात करें, लोग हमसे पूछ रहे हैं कि मेजरमेंट में कितनी बारिश हो सकती है, तो हम उनको ये कह सकते हैं कि 3 डिजिट तक जो है वो हमें बारिशें दिखाई दे रही हैं, यानी कि 100 मिलीमीटर से लेके 150 मिलीमीटर तक कुछ इलाकों में बारिशें एक्सपेक्ट की जा सकती हैं अभी के करंट सिनेरियो के मुताबिक। और व्यूवर्स, आपको मालूम है कि सितंबर का मंथ है, अनसर्टेनिटी बहुत ज़्यादा होती है, तो हो सकता है कि बारिशों में ऊंच नीच आ जाए, लेकिन फिर भी अभी तक के सिनेरियो के मुताबिक कराची शहर जो है वो मूसलाधार या कुछ इलाकों में शदीद बारिशें हो सकती हैं। और ये शदीद बारिशें जो है वो शहर कायद के लिए जो है वो अर्बन फ्लडिंग, जबकि लो लाइंग एरियाज जितने हैं वहाँ पे ये सैलाबी सूरत हाल भी पैदा कर सकती है। अर्बन फ्लडिंग भी हो सकती है, फ्लैश फ्लडिंग भी हो सकती है और नदी नालों में तूफ़ानी भी ऑब्ज़र्व की जा सकती है। तो हमारी रिक्वेस्ट है लोगों से कि इन बारिशों के दौरान जो है वो उन्होंने अपना बहुत ज़्यादा ख्याल रखना है। गैर ज़रूरी जो है वो ट्रैवलिंग नहीं करनी। और हमने देखा था कि लास्ट स्पेल में जो है वो बारिशों के दौरान लोग घर जाने के चक्कर में अपने ऑफिसेज और अपने जितने भी बिजनेस यूनिट्स हैं वहाँ से वो निकल पड़े थे और उस दौरान जो है वो शदीद बारिशों में वो फंस गए, रोडों पे फंस गए, क्योंकि शदीद बारिश की वजह से रोडों पे जो है वो अर्बन फ्लडिंग थी और शहर जो है वो अर्बन फ्लडिंग शहर ने फेस की और लोग जो है वो कई घंटे ट्रैफिक और सैलाबी रेले में फंसे रहे। तो हमारी रिक्वेस्ट है कि जब बारिशों की प्रिडिक्शन हम वैसे भी अपनी नावकास्ट में देते रहेंगे तो आप पाक वेदर नेटवर्क पर नज़र रखें और गैर ज़रूरी जो है वो थंडरस्टॉर्म एक्टिविटीज़ के दौरान बाहर निकलने से गुरेज करें, सेफ पॉइंट्स पर रहें। और वैसे भी तेज़ बारिश जो है वो तेज़ बारिश में वैसे भी ट्रैवलिंग नहीं करनी चाहिए और ना ही बाहर निकलना चाहिए, क्योंकि कोई भी नाखुशगवार वाक़या होने में देर नहीं लगती। तो हमारी रिक्वेस्ट है लोगों से अगेन जो है वो प्रिकॉशंस लेते हुए अपने प्लान्स रखें इस ड्यूरेशन के दौरान, ख़ासकर 7 सितंबर से लेके 10 सितंबर के दौरान। इंशाल्लाह ताला वक्तन फ़वक्तन हम पाक वेदर नेटवर्क के थ्रू आज से आपको जो है वो अपडेट्स देते रहेंगे। वैसे अदर को इजाज़त दीजिए। इंशाल्लाह ताला फिर मिलते हैं अगली अपडेट के साथ। अल्लाह हाफिज़।